दोस्तों देख सकते हैं बारिश कितना हो रहा है हमारे गांव में 2 दिनों से। तो क्या मेरे प्यारे दोस्तों, तो आप लोग जानते हो कि मेरा नाम हिमांशु और ये मेरा नया चैनल है। देख सकते हो अंधेरा है, लाइन उन कटा है 2-3 दिनों से। मेरा भाई अंधेरा में सोया है, आप लोग देख सकते हैं, और दिए की रोशनी पर हम लोग काम चला रहे हैं। बारिश इतना हो रहा है कि अंदर घर में पानी आने लगा, तो मैंने कुछ देसी जुगाड़ लगा दिया है। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा भाई अपने डॉल को चावल भात खिला रहा था, कभी कभी तो उसको पानी में पिला रहा था। मैंने कुछ क्लिप निकाले हैं, देख सकते हैं पानी पिला रहा है।